एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना को आसी बर्तमान सूचना मिली आसंता सप्ताह पर्यंत राज्य में लगी वर्षार प्रभाव आसंता 27 तारिख पर्यंत राज्य में वर्षा बनी पूर्वानुमान कर आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र आज प्रबल अति प्रबल वर्षा और बिजुली घड़घड़ी को नहीं 23 जिला को सतर्क सूचना जारी कर आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र एने आपण अलर्ट रुहतु तेज केउं जिला को केते मात्रा विपद रही है संपूर्ण अपडेट जाना किंतु ता पूर्व वीडियो गोटे लाइक करूँ सांग सहित वीडियो टी बहुमात्रा शेयर करूँ आपण मैंने जदि आम चैनल पर नुआ प्रथम थर आम वीडियो को देखुवे ताल एम चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर आसुवा बेल आइकन दबाई ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर रखिए जहाद्वारा जब भी जेकोसी न्यूज रिलेटेड लाटेस्ट पाणीपागर सठिक सूचना आपण मैंने आम चैनल माध्यम सर्वप्रथम पाइपर तेज चलतु आ लेट नक बर्तमान खबर पर नजर पकेबा तेज बर्तमान सूचना मिली आसंता सप्ताह पर्यंत राज्य में लगी रही वर्षार प्रभाव आगामी 27 तारिख पर्यंत राज्य में वर्षा बनी पूर्वानुमान कर आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र तेज आज प्रबल अति प्रबल वर्षा और बिजुली घड़घड़ी को नहीं 23 जिला को सतर्क सूचना जारी कर आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र यह जिलागुड़िक हूँ केन्दुझर मयूरभंज सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा संबलपुर बालेश्वर बरगढ़ भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर देवगढ़ अनुगुल ढेंकानाल नयगढ़ खोर्धा और पुरी जिले ठीक दुईटी स्थान में पवन बेग घंटा प्रति 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगर बहिबार आशंका कर स्थान में गोटे कि दुईटी स्थान में वज्रपात होबार आशंका कर आसंता 27 तारिख पर्यंत ओडिशार विभिन्न जिले में प्रबल वर्षा को नहीं विभिन्न जिला को येलो वार्निंग जारी कर प्रबल वर्षा और वज्रपात समय मत्स्यजीवी और समुद्र उपकूलवर्ती लोक समुद्र भितर को नजिया को बारण कर बर्तमान सूचना मिली आसंता सप्ताह पर्यंत राज्य में लगी रही वर्षार प्रभाव आगामी 27 तारिख पर्यंत राज्य में वर्षा बनी पूर्वानुमान कर आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र तेज आज प्रबल अति प्रबल वर्षा और बिजुली घड़घड़ी को नहीं 23 जिला